बटुक रॉय चौधरी हियर। जैसा आपने कहा था, मैं अपने फैमिली में से लाया हूँ किसी बड़े को। बटुक रॉय चौधरी? तुम्हारा फैमिली मेंबर को मीट करने के लिए तो मैं कब से यहाँ वेट कर रहा हूँ। कहाँ है तुम्हारा फैमिली? अरे अरे आंसर मी, वेयर इज ही? यही है सर। यही है? यू मीन टू से वो भी क्या इनविजिबल है क्या तुम्हारे दिमाग की तरह? तुम्हें हमेशा लगता है कि तुम्हारे पास है, पर एक्चुअल में है नहीं। मैं यहाँ हूँ। अभी आप कौन है यंग लेडी? मैं उंगलट्टू, मैं बॉन्दिता हूँ, बॉन्दिता रॉय चौधरी, बट्टू की बॉडी और रॉय चौधरी परिवार की बहू। और ये कुछ बादाम पड़े थे नीचे। ओह, वैसे मेरी माँ कहती है कि बादाम गिराने की चीज नहीं, खाने की चीज होती है। देखिए शिक्षक बाबू, हमारा बटुक सीधा है। हाँ, कभी कभी शरारतें भी करता है, पर वैसे अच्छा बच्चा है। पढ़ाई के समय सो जाता है, पर वैसे अच्छा बच्चा है। आपको पता है, मैंने तो बट्टुक से दौड़ लगवानी भी शुरू कर दी है। अब तेजी से दौड़ने लगेगा बट्टुक तो पकड़ा नहीं जाएगा ना कि पर वैसे अच्छा बच्चा है, समझ गया मैं। पर आप नहीं समझी नल्ली, आई मीन छोटी मैडम, आप मेरी बात नहीं समझी। मैंने बट्टुक को कहा था कि घर के कोई बड़े फैमिली मेंबर को लेकर आना, बड़े को। कद में थोड़ी कम हूँ, पर रिश्ते में बड़ी हूँ बट्टुक से। बताया ना मैंने कि बॉडी हूँ मैं इसकी। वैसे आप जानते हैं सारी हवेली कौन संभालता है? मैं। आपको पता है रसोई में खाना कौन बनाता है? मैं। और रसोई के सारे रसगुल्ले कौन खाता है? मैं। जाने दो, वैसे आपको मालूम है पूरी वर्णमाला बोल लेती हूँ मैं, थकती नहीं। विश्वास नहीं हो रहा तो सुन लीजिए। क ख ग। स्टॉप, समझ गया मैं। पर तुम्हें पता है तुम्हारी इन बातों से कौन थक गया है? मैं। इसलिए अब थोड़ी देर चुप हो जाइए, ओके प्लीज। वैसे तो मैं ज्यादा बोलती नहीं हूँ शिक्षक बाबू। मेरी माँ कहती है कि मेरी जबान ही नहीं है। वो तो मालूम पड़ रहा है। तो आप मान गए ना कि मैं बड़ी हूँ बट्टुक से? यस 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 यस, मान गया कि आप रिश्ते में बड़ी है। पर मुझे बट्टुक के फादर से मिला है, या तो उनके बड़े भाई से। जो भी हो, घर का कोई बड़ा आदमी होना चाहिए, आदमी। अब जाइए प्लीज। चलो बॉडी। और आपको घर के आदमी से ही क्यों मिल रहा है, औरत से क्यों नहीं? विद्या की देवी सरस्वती माता है।
सरस्वती माता भी एक औरत ही है। अब आप ही बताओ, आपके घर पे खाना कौन बनाता है? जब भी आप विद्यालय आते हो तो कौन संभालता है आपका घर? मेरी पत्नी। हाँ, तो जब घर और घर वालों को औरत संभाल सकती है, तो घर की औरत विद्यालय क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि घर के फैसले आदमी लेते हैं। जो घर का बड़ा आदमी होता है ना, वो सब घर के फैसले लेता है और सब उनको मानते हैं, और वही डिसीजन लेता है कि कब सजा मिलेगी और कब इनाम। इधर आओ। देखो, सजा तो मैं भी दे सकती हूँ, और बट्टू भी सारी बात मानता है मेरी। मानते हो ना बट्टू? हाँ बॉडी। तो लगाओ दो ठक बैठक। आओ। Stop! Stop! ये what are you doing, गधेड़ा? I said stop means stop. मुझे ये सब नाटकबाजी नहीं चाहिए, नहीं तो छड़ी से फटके पड़ेंगे। वैसे शिक्षक बाबू, छड़ी से मारना अच्छी बात है क्या? मेरे पति बाबू ने समझाया था मुझे कि पढ़ाई छड़ी के डर से या डांटने से नहीं आती। जिससे हम डरते हैं उससे कभी अच्छे से समझ सकते हैं क्या? नहीं ना? इसीलिए प्यार से बट्टू को समझा दूंगी मैं। कान पकड़े तो उठक बैठक भी लगवाई है, तो अब तो माफ कर दीजिए ना हमारे बट्टू को। अगर आप चाहते हो तो मेरे पति बाबू भी आ सकते हैं आपको समझाने, जैसे मुझे समझाया उन्होंने। बस समझ गया, माफ कर दिया बटुक को। ठीक है, अगर अगली बार ऐसा कुछ किया ना तो मैं आ जाऊंगी। नो, मैं खुद चला आऊंगा तुम्हारे घर, ठीक है? पर तुम यहाँ मत आना। ठीक है, आप जरूर आना। मैं आपके लिए लच्छी बनाऊंगी। ओ खुदा जी, ये लड़की मेरा दिमाग खा गई। बटुक, तुम अपनी क्लास में जाओ। गो, आई सेड गो। और मैडम, आप भी घर जाइए, क्योंकि अभी फंक्शन है स्कूल में, तो मुझे थोड़ा उसके लिए काम करना है। ओके? थैंक गॉड कि ये लड़की है, लड़का नहीं, वरना मेरी स्कूल में आती स्टूडेंट बन के और खुद पढ़ने की बजाय मुझे पढ़ाती। नॉनसेंस चैटरबॉक्स। ऐसी लड़की मैंने जिंदगी में नहीं देखी, पूरी लाइफ में नहीं देखी। ओ मैं क्या कहूँ अभी। लीजिए दादा, बहुत अच्छी साड़ी है। दादा एक बार देखिए। रंग बिरंगी साड़ी ले लो। ये साड़ी जो तू ले जाए एकदम मेम साहब बन जाए। आजा प्यारी, बहन की साड़ी बन जा न्यारी। ले लो ले लो ले लो बोदी, रंग बिरंगी साड़ी ले लो, ढंग ढंग की साड़ी ले लो। ये साड़ी जो तू ले जाए एकदम मेम साहब बन जाए, पहन के साड़ी बन जाए न्यारी। रंग रंग की साड़ी देखो, ढंग ढंग की साड़ी देखो। लीजिए बोदी, साड़ी लीजिए। अनिरुद्ध बाबू, आपका ये रूप पहले कभी नहीं देखा था। बौंदता ने सिखाया मुझे, वरना कहाँ कपड़े बेच पाता मैं। ये क्या चित्र है? ना पेड़ है ना पहाड़ है, ना ही फूल है
है क्या ये चित्र? என்ன கொண்ட என்ன சொல்றேன் டிஃபன் இல்ல ஹோம்வொர்க் இல்ல அம்மா என்ன சொல்ற इल्ले ஹோம்வொர்க் இல்ல சாப்பிட இல்ல என்ன கொண்டை इल्ले ये कौन सी भाषा में बात कर रहे हैं? என்ன சொல்ற நீ मैंने तो कभी नहीं सुना है। इल्ले लगता है सबको कपड़े बहुत पसंद आ रहे हैं अनिरुद्ध बाबू। थोड़ी देर में सारे कपड़े बिक जाएंगे। सही कहा सौरभ, लेकिन जिन्होंने ये कपड़े बनाए हैं वो कहाँ हैं? वो भी आते होंगे बाकी कपड़े लेकर। ये साड़ी जो तू ले जाए एकदम मेम साहब बन जाए। ये लीजिए आ गए। आइए। अच्छे काम की हमेशा सराहना होती है, जानती हैं? सारे कपड़े हाथों हाथ बिक रहे हैं। ले लो जरा मदद ले लो कीजिए। मोदी, रंग बिरंगी साड़ी ले लो, ढंग ढंग की साड़ी ले लो। दादा सुने ना, ये जो कपड़ा आपने लिया है जानते हैं बनाया किसने? किसने बना? हीरा मंडी की लड़कियों ने। आपकी कमाई से बने हैं ये सारे कपड़े। देखो उन लड़कियों को। ये तो इन कपड़ों को छूना भी पाप है। हाँ पाप है। मुझे ये कपड़ा मजबूत नहीं दिखता, इस पे रंग भी टिकने वाला नहीं है। नहीं चाहिए मुझे, रखो। हमें हमारे पैसे वापस कर दीजिए।